साउंड इफेक्ट एक ऐसा एडिटिंग मटेरियल जो आपकी वीडियो में चार चांद लगा देता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 25 प्लस कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट, और साथ ही साथ मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इन साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कैसे करना है। तो वीडियो में मैं कहीं पे भी बता दूंगा, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप करे हुए। Wow! तो अब साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने फ़ोन में इनशॉट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। ये एक एडिटिंग सॉफ्टवेयर है जिसको आप अपने फ़ोन में डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद में आप अपनी वीडियो को भी इसी से एडिट कर सकते हैं। मैं भी अपनी वीडियो को इसी से एडिट करता हूँ। उसके बाद में आपको अपनी वीडियो को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद में आपको ऑडियो वाले सेक्शन पे आना है। यहाँ पर आने के बाद में उसके बाद में आपको इफेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको हर प्रकार के साउंड इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसको भी चाहे आप अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं। तो ये सबसे बेस्ट तरीका हो जाता है। अगर आपको कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट चाहिए तो आप इस तरीके से कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट अपनी वीडियो में लगा सकते हैं।